कुछ टाइम से मैं सैनडिस्क एक्सट्रीम पोर्टेबल एसएसडी को यूज़ कर रहा हूँ और मैंने इसके ओवर हीटिंग को फिक्स करने के लिए इसके अंदर कॉपर हीट सिंक को भी लगाया था। तो उस वाली वीडियो में आप लोगों ने कमेंट किया था इसके अंदर के एनवीएमई को चेंज करके दिखाओ, तो मैंने इसके अंदर WD-SN730 को लगाया और विंडोज जो है वो एनवीएमई को रीड नहीं किया। मतलब कि आप इसमें कोई भी एनवीएमई को नहीं लगा सकते, ये कोई थर्ड पार्टी इनक्लोजर की तरह नहीं है। मैंने जब इस एसएसडी के बारे में डीप रिसर्च किया तब मुझे पता चला इसके अंदर WD का SN580 यूज हुआ है। मतलब कि आप इसके एनवीएमई को WD-SN580 से रिप्लेस कर सकते हो। अगर SN580 डिसकंटिन्यू हो जाए तो इसमें स्टोरेज रिप्लेस और अपग्रेड नहीं किया जा सकता है। इसके नीचे के साइड में भी आप देख सकते हो काफी